जहाँ मैं जा रहा हूँ उस जगह का नाम ये है छुपियार खाक। और जैसा आप देख सकते हैं वहाँ बच्चे नहा रहे हैं। मैं आपको उन्हीं करीब लेके जाता हूँ। करीब पहुँच गया हूँ। हाँ भाई, ये पानी देखें आप, जरा पानी कितना साफ है। कंफ्यूज हो गया हूँ यार, मुझे या तो उस रास्ते से ऊपर जाना है या तो फिर इस रास्ते से। वन मोर चढ़ाई, यहाँ तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो के भी लाइन लग जाएंगे भाई। आपका भाई छुपियार पे